Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. और हम लोग मनाली आ गए हैं और ये ट्रैक जा रहा हूँ आज जोगनी फॉल वाटरफॉल ऊपर ट्रैक करना है। और उससे पहले राना भाई ट्राई करते हुए तो ये वशिष्ठ टेम्पल से हम लोग निकले सीधे ट्रैक से और एक जगह ये यहाँ पे हम इनसे मिले और बहुत ही अच्छे लोग हैं ये। और यहाँ की बहुत इंपॉर्टेंट बात है 7 बजे के बाद यहाँ पे मतलब थोड़ा अंधेरा हो जाए तो नहीं आना चाहिए यहाँ पे जोगनी वाटरफॉल में, क्योंकि कहते हैं कि भालू आते हैं। तो इसका ध्यान रखना, थोड़ा जल्दी ट्रैक करें, ठीक है, ताकि टाइम से पहुंच सकें। और ये ऊपर व्यू है, यहाँ जाना है हम लोगों ने ऊपर जोगनी वाटरफॉल के लिए। और बस हम निकलते हैं, चलो चलते हैं। All because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me. ये वो वाटरफॉल है, ये वाला, यहाँ जाना है हमने। Can make me move. Can make me. एकदम से खड़ी चढ़ाई और हाथ में हेलमेट, फुद्दू बात और स्लिप हो रहे हैं। शिट, ओ कहाँ फंस गया। ये है कुछ नज़ारा। और जब भी ट्रैक पे आओ ना, मुंह से सांस ट्राई करो अवॉइड करना है। अभी मैंने मुंह से बहुत सांस ली है, प्यास लग गई है बहुत ज़्यादा। ओह, हेलमेट पकड़ पकड़ थक गया था मैं, तो सर पे ही डाल लिया। धूप से बचे रहेंगे। और हम लोग रास्ता भटक गए हैं यार, पता नहीं कहाँ चढ़ के पहाड़ी में। और रास्ता ऐसा है कि फ़ोन सब कुछ हाथ में नीचे रख के, जेब में रख के, दोनों हाथों से चढ़ना पड़ता है, नहीं तो स्लिप कर जाओगे। और ये देखो पीछे वाटरफॉल, यहाँ जाना है। कौन सी साइड से जाना पता नहीं, शायद वो लगता है इस तरफ ही चलते हैं, झरने की तरफ। कोई क्या पता हमें रास्ता मिल जाए। ये देखो मिलते रहते हैं ऐसे लोग बीच में, रास्ता पूछते रहो। बड़े से ने भी गलत बताया रास्ता, वो अलग डायरेक्शन में गया है और मैं अलग डायरेक्शन में आ रखा हूँ। एक मीटिंग पॉइंट सेट किया हुआ है, जिसको रास्ता मिलेगा तो वो आके बताएगा उस पॉइंट पर आके। और अभी आधा घंटा घूमने के बाद मेरे को तो नहीं मिला है रास्ता, तो नहीं कहाँ निकल गया। इसने रास्ता ढंग से बताया नहीं है, पता नहीं कोई, या तो भूल गया। ये आया तो था यहाँ से, एक तो सिंपल रास्ता है यार, सीढ़ियाँ चढ़ रही हैं, जो आता है वो चढ़ सकता है इजीली। बट मैं तो अपने पॉइंट पे आ गया हूँ। ये पॉइंट है हमारा बैठने का यहाँ पे, बट यहाँ पे वो लगे हुए हैं, सरिये लगे हुए हैं। तो ये पॉइंट था हमारा मिलने का, और इसको आधा पौना घंटा हो गया, आया नहीं अभी तक, नहीं कब तक आएगा। ये है वो जगह जिसके लिए इतनी मेहनत करी है। चलो All because of you.
फाइनली हम पहुंच चुके हैं जोगनी वाटरफॉल और ये कुछ नज़ारा है। तो हाँ जी, हम लोग आ गए हैं जोगनी वाटरफॉल करके और एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था। मैंने काफ़ी सारे व्लॉगर्स को देखा था, वो दूसरे रूट से जाते हैं जहाँ पे सीढ़ियाँ वगैरह मिल जाती हैं, बट हम लोग गए हैं ट्रैक करके यहाँ से। और ट्रैक का मतलब कि अगर आप सारा कुछ अच्छे शूज़ वगैरह लेके आना, अगर आपने करना है यहाँ से, तो थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, एक डिफरेंट एंगल मिलता है आपको। तो आप अपोजिट साइड होते हो उसके वाटरफॉल के, और यहाँ से इस वाली साइड से बहुत अमेजिंग लगता है, बिल्कुल पास हो आप वाटरफॉल के। और थैंक्स टू दिस गाय विवेक राणा, जिसने मतलब पहले किया हुआ था ये, तो उसने बताया कि यहाँ से भी ट्रैक है। मोस्टली लोग वहीं से जा रहे हैं, दूसरे वाले साइड से। तो अब इसको वीडियो को एंड करने का टाइम आ गया है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर करना। डू सब्सक्राइब माई चैनल And do subscribe our channel. Please. बाय, टेक केयर। Can make me. अगर कोई आपसे पूछे ना कि सब्सक्राइब कैसे करवाना है, तो ऐसे सब्सक्राइब कराना है। आर यू सब्सक्राइबिंग?